हेलो बच्चों, वेलकम है इस वीडियो में। और अब हम सीखेंगे लिखना ABCD, वो भी अपने बहुत सारे कलर से। ये रहे हमारे स्केच पेन। तो हमारे पास कौन कौन से कलर के स्केच पेन हैं अभी हम देखते हैं और फिर उन्हीं से लिखना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला कलर है पर्पल और ये है बच्चों रेड, ये है पिंक, ब्लैक, लाइट ग्रीन और ये है ऑरेंज, ब्लू, येलो, डार्क ग्रीन, स्काई ब्लू, ब्राउन और ये है पैरेट कलर। और ये रही हमारी ABCD। विदाउट एनी डिले लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले लिखा है बच्चों लेटर A फॉर एप्पल, लेटर B फॉर बनाना। दिस इज लेटर C और C से होता है बच्चों कैमल। लेटर D फॉर डोरीमोन। ये है बच्चों लेटर E फॉर इग्वाना। F फॉर फ्रॉग। F के बाद है बच्चों लेटर G फॉर गर्ल। H फॉर हैंड्स। ये है बच्चों लेटर I फॉर इंक पॉट। दिस इज लेटर J और J से होता है बच्चों जोकर। लेटर K फॉर कंगारू। लेटर L फॉर लैम्प। लेटर M फॉर monkey, N फॉर नेट। ये है किड्स लेटर O फॉर owl, P for paper. Letter Q for question. Letter R for rabbit. This is letter S for swan. T for taekwondo. Letter U for urban. V for vessel. Letter W for window. X for X-ray. Y for yak. This is Z for zebra. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ABCD. Bye bye kids.